क्या आप जानते हैं कि कुत्ते अपनी नाक से पेंटिंग्स की पहचान कर सकते हैं? दुनिया के पहले कुत्ते का नाम बोनी था, जिसे 31,700 साल पहले पाला गया था। कुत्ते सपने देख सकते हैं। उनके सपने मनुष्यों की तरह ही होते हैं। कुत्तों की सूंघने की क्षमता मानव से 1 लाख गुना ज्यादा होती है। कुत्ते अपने कानों को 18 अलग-अलग तरीकों से हिला सकते हैं। कुत्ते अपनी पूंछ से अलग-अलग भावनाएं व्यक्त कर सकते हैं। ये थे कुत्तों से जुड़े कुछ अद्भुत तथ्य। अगली बार अपने कुत्ते को देखें तो ये बातें जरूर याद रखें।